नमस्कार। आज हम बात करेंगे कि हमारे भीतर ओम की ध्वनि प्रकट तो है ही, मगर हम हमारे भीतर ओम को कैसे भरे, ओम की ध्वनि भीतर कैसे ले जाए, ओम की ध्वनि को हम सक्रिय कैसे करें। क्योंकि वैसे ही तो ध्वनि सक्रिय तो है ही, मगर इसके पर जो आवरण, विचारों के आवरण लगे हैं, तो वह आवरण को हम कैसे हटाए, ध्वनि को हम नाभि तक कैसे ले जाए, ध्वनि को हम हमारे पूरे शरीर में कैसे फैलाए। तो वैसे तो पूरा अस्तित्व में ओम की ध्वनि गूंज रही है। हमारे भीतर और बाहर भी ओम की ध्वनि गूंज रही है, फिर भी हम इसे सुन सकते नहीं है, या वह ध्वनि हमें सुनाई नहीं देती है। तो इसका एक ही कारण है कि हमारे पास एक मोबाइल है, तो वह मोबाइल की चारों ओर ध्वनियों गूंज रही है, संगीत गूंज रहा है, पिक्चर चारों ओर चल रहा है, इस मोबाइल के चारों ओर गीत गूंज रहा है, संगीत गूंज रहा है, फिर भी हमें क्यों नहीं सुनाई देता है। तो इसका एक ही अर्थ है कि हमने मोबाइल के बटन को ऑफ कर रखा है, हमें ध्वनि से संपर्क तोड़ दिया है। और जैसे तुम मोबाइल का बटन ऑन कर दोगे, तुरंत ही ध्वनि से, संगीत से, गीत से संबंध जुड़ जाएगा, फिर हमें ध्वनि सुनाई देने लगती है। तो आज इसी तरह हमने हमारे मन में अनंत प्रकार की ध्वनियों लगा रखी है, अनंत प्रकार के विचारों की भीड़ लगा रखी है। तो वही विचारों की भीड़ में, वही विचारों की कोलाहल में हमारे भीतर जो ओम की ध्वनि निरंतर गूंज रही है, जिसको हम अनहद नाद भी कहते हैं, वह गूंज रहा है। वह ध्वनि से हमने हमारे विचारधारा से यह बटन को ऑफ कर दिया है। तो इसीलिए हमें यह ध्वनि सुनाई नहीं देती है। तो हमें ध्वनि को सुनने के लिए ध्वनि को बाहर से भीतर नहीं भरनी है। ध्वनि तो भीतर है ही, ध्वनि को भीतर भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओम की ध्वनि हमारे भीतर और बाहर दोनों तरह गूंज रही है, तो ध्वनि भीतर भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे हम देखते हैं कि जब हम कुआं बनाते हैं, तो हम कुएं में पानी बाहर से नहीं डालते हैं। कुएं में तो पहले से ही पानी है ही, मगर यह पानी को मिट्टी कंकड़ का जो आवरण दबा के पड़ा था, तो जब हम वह मिट्टी कंकड़ के आवरण को हटा लेते हैं, तो पानी बाहर आ जाता है। वैसे ही हमारे भीतर ध्वनि बाहर से नहीं भरनी है,
ध्वनि तो भीतर निरंतर गूंज रही है। क्या आपने कभी आपके हृदय की धड़कन की आवाज़ को सुनी? क्या आप जब पानी घूंट घूंट कर पीते हैं तब घूंट की आवाज़ सुनी? वहाँ भी ओम की ध्वनि हर धड़कन में, हर घूंट में चल रही है। तो हमारी ध्वनि की स्विच ऑफ है और इसे ऑन करने के लिए पहले तो हमें शून्य होना पड़ेगा। तो शून्य होने के लिए हमें ओम की ध्वनि का उच्चारण करना पड़ेगा। तो पहले हमें इसके साथ हमें लयबद्ध भी होना पड़ेगा और तुम्हें आपको भी भूल जाना पड़ेगा। सिर्फ आपको ओम ही बन जाना है और आपको ध्वनि के साथ जुड़कर ध्वनि ही बन जाना है। फिर पहली बार हम ओम का जब उच्चारण करते हैं तो हम बैखरी बानी में, मगर यह जीभ से हम ओम का उच्चारण करते हैं। तो यह प्रयोग जारी रखने से फिर हम कंठ में से ओम का उच्चारण करते हैं, फिर हम हृदय से ओम का उच्चारण करते हैं, फिर हमारा ओम इतनी गहराई में जाता है, इतनी गहराई में जाता है, इतनी गहराई में जाता है कि हमारा ओम का उच्चारण नाभि से होता है। तब हमारे पूरे शरीर में, हमारे रक्त की एक एक बूंद में ओम की ध्वनि गूंज जाती है। तो फिर जब हम शांत होकर बैठते हैं तो तुरंत ही हमारे भीतर ओम की ध्वनि प्रकट हो जाती है, हमें ओम की ध्वनि सुनाई देती है। तो वह ध्वनि ही हमारी यात्रा के लिए एक रास्ता है, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। क्योंकि शब्द और सुरता का जब मिलन होता है तो सुरता शब्द को ध्वनि से ही पकड़ सकती है, ध्वनि से ही सुरता शब्द को ढूंढ सकती है। तो हमें ज़्यादातर ओम की ध्वनि का ही प्रयोग करना है और जैसे जैसे हम ओम की ध्वनि में लयबद्ध होंगे, जैसे जैसे हम नहीं रहेंगे और हम ही ध्वनि हो जाएंगे, तब ही हमारे भीतर आनंद के फूल खिलने लगेंगे। हरि ओम तत्सत। आदेश का प्रणाम।